अगर आप अल्लाह पाक से मिलना नहीं चाहते तो इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं, और जो लोग मिलना चाहते हैं वो सुने। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक शख्स ने एक ऐसा कलमा कहा जो बहुत छोटा है, लेकिन फरिश्ते परेशान हो गए। फरिश्तों को समझ में नहीं आ रहा था कि इसका कितना अजर लिखें, तो उन्होंने अल्लाह पाक से अर्ज किया कि आपके बंदे ने एक ऐसा कलमा कहा है कि हम नहीं जानते हैं कि हम उसका कितना सवाब लिखें। अल्लाह पाक ने फरिश्तों से फरमाया, तुम उस कलमे को इस तरह लिख लो कि मैं उसे अपनी मुलाकात के वक्त यानी कयामत के दिन उसका अजर खुद दूंगा। सुभान अल्लाह। और वो कलमा ये है, क्या रब्बी लकल हमदु कामा याना बागीली जलाली वजह का वाजिमी सुल्तानी का। अगर आपके पास वक्त है तो दूसरों को